विलेज वाइल्ड ब्यूटी में खुश आमदीद दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, बखैरियत होंगे। दोस्तों मैं मौजूद हूँ गांव की एक पुरसकून जगह पे, खूबसूरत लोकेशन पे। ये हमारे गांव के नज़ारे हैं जनाब, जो कि काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी उम्दा है। दोस्तों आवाज़ें पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। इसके अलावा जो दोस्त चैनल पर पहली बार आए हैं वो दोस्त चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह आपसे मुलाकात होती रहे।